कई बार जो चीजें इतनी पास होती हैं वो हमसे बहुत दूर चली जाती हैं। इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका टेस्ट मैच में टीम इंडिया की यही कहानी थी। हम जीत के इतने करीब थे, 99% लोग ये मान रहे थे कि ये मैच इंडिया का होगा। हालांकि हमने पिछले वीडियो में भी कहा था कि क्या हम बहुत करीब हैं या बहुत एब्सोल्यूट सिनेमैटिक मैच देखने वाले हैं। और सच कहें तो सिनेमा दिखाई पड़ा, ऐसा सिनेमा जहां पर इंडिया ने डिसअपॉइंट कर दिया। वो शेर हमको याद आया कि बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर जरा कम निकले। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लगभग 15 बरस के बाद इंडिया ईडन गार्डन, जहां पर उन्होंने सबसे ज्यादा टेस्ट मैचेस खेल रखे हैं, वहां पर साउथ अफ्रीका के हाथों हार हुई है। आखिरी मर्तबा 2010 में साउथ अफ्रीका ने इंडिया के अंदर आकर कोई एक टेस्ट मैच जीता था। अब 2015 में आए थे, 4 टेस्ट मैचेस की सीरीज 3-0 से हार के गए। 2019 में 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज 3-0 से हार के गए। और अब जाकर पहले ही टेस्ट मैच में बुमा अपने बतौर कप्तान अभी तक एक टेस्ट मैच नहीं हारे, और ये रवायत उन्होंने भारत के अंदर भी कायम करके रखी। ये बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि हम अमूमन कहते हैं कि पाकिस्तानी बैटर स्पिन को नहीं खेल पाते। इंडिया का खुद पाकिस्तानी बहुत से क्रिकेटर्स मिसाल देते हैं, जर्नलिस्ट मिसाल देते हैं कि वो स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो स्पिनर्स को अच्छा खेलते हैं। तब जिस टेम्बा बबूमा को ये तो नाटा है, बेन स्टोक्स कहकर मजाक उड़ाया जा रहा था, उसने इंडिया में इतिहास रच दिया। साउथ अफ्रीका ने भारत में 15 साल बाद एक टेस्ट मैच जीत लिया, और ये भारत के लिए शर्मनाक बात है कि सिर्फ 124 रन चाहिए थे, सिर्फ 124। घर में मैच था, बड़े बड़े सूरमा हमारे पास थे, लेकिन इसके बावजूद हम 124 रन नहीं बना पाए। भारतीय टीम 93 पर कोलैप्स कर गई। साउथ अफ्रीका ने 124 रन बचा लिए। वेल डन टेम्बा बबूमा, वेल डन। अब इंडिया के अंदर भी वो बहस चल पड़ी है जो अक्सर पाकिस्तान में रहती है, और खासकर मैं उसका बहुत जिक्र करता हूं। वो बहस ये है, आप अगर उनकी स्कोर कार्ड देखें तो वन डाउन पोजीशन के ऊपर बल्लेबाजी करने आए थे वाशिंगटन सुंदर। मतलब पूरे मैच में 2 इनिंग्स के अंदर वाशिंगटन सुंदर ने सिर्फ 1 ओवर किया, और जडेजा जो कि उनके लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, एग्जैक्टली वैसे ही स्पिनर अक्षर पटेल के हैं। आप टीमो कॉपी कह सकते हैं उसकी, अक्षर पटेल को, जडेजा की। दोनों टेस्ट मैच खेल रहे हैं। अक्षर पटेल ने पूरे टेस्ट मैच के अंदर 2 विकेट्स लिए हैं और बहुत ज्यादा ओवर भी नहीं किए। सो पॉइंट ये है कि उनके भी बैटिंग ऑर्डर उठाकर देखें, आपको 8 तक जाकर 8वें नंबर पे अक्षर पटेल नजर आएगा कि पूरी इतनी जबरदस्त डेकोरेटेड बैटिंग ऑर्डर है। जनाब अक्षर पटेल 8वें नंबर पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, देखने को बहुत सुकून मिलता है अगर आप फैन हो ना अपने देश की टीम को देखकर, यार 8वें नंबर पर तो इतना बड़ा हमारा ऑलराउंडर खेल रहा है। और सच ये हुआ कि 123 रन नहीं बन पाए, क्योंकि एक टेस्ट ऑर्डर अब पूरे टेस्ट मैच में एक ही 50 बुमा की हुई है, और जिस नंबर पे आके उसने की वो भी आप उठा के देख ले। पॉइंट क्या है, अब साउथ अफ्रीका के देखें, आपको इतनी लंबी बैटिंग यूं नजर नहीं है कि ठीक है वो माइकल जॉनसन भी 2-4 हिट्टे मार लेता है, और उनका भी आप कह सकते हैं कि कॉर्बन बोश भी है, मोल्डर तो खैर वो टेस्ट के अंदर रेगुलर उसको खिला ही रहे हैं। मुतसमे अगरचे नहीं खेल रहा, बट वो भी थोड़ी बहुत कर लेता है। हार्मर थोड़ी बहुत बैटिंग कहने को वो थोड़ी बहुत कर लेता है, लेकिन वो बैंक उनके ऊपर नहीं कर रहे। यहाँ पर इंडिया ने बैंक वाशिंगटन सुंदर को वन डाउन भेजा कि इनकी टीम को वो मैच जिता सकता है। फिर नीचे जडेजा आएगा, फिर अक्षर पटेल आएगा, बीच में एक पंत है बैट्समैन। पूरी इंडिया टीम के अंदर अगर शुभमन गिल की इंजरी ना भी होती तो सिर्फ 4 बैट्समैन थे। पूरी टीम के अंदर सिर्फ 4 बैट्समैन हैं और 4 ऑलराउंडर्स हैं। जब इतने ज्यादा ऑलराउंडर होंगे तो ऑलराउंडर क्या होता है, ऑलराउंडर भी एक तरह से एक आप सतून कह सकते हैं, टीम का अहम सतून होता है। मगर मेरा बिलीव है कि वाइड बॉल T20 और वनडे के अंदर भी आप एक ऑलराउंडर के साथ चल जाते हैं। चले बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, 2 के साथ चले जाएंगे, मगर टेस्ट क्रिकेट में शायद एक ऑलराउंडर, वो भी कैलिस जैसा अगर होता है उस लेवल का, या इंडिया के पास रविंद्र जडेजा वाला लेवल है, तो इट मेक सेंस। मगर 4 ऑलराउंडर आपको नहीं बचा पाएंगे। अमूमन क्या होता है, आपका 6 या 7 नंबर पे ऑलराउंडर बैटिंग करनी आता है, मगर उससे पहले 5 रेगुलर बैटर बैटिंग कर चुके होते हैं। अगर उनका कोलैप्स हो भी जाए तो ये वो सतून होता है जो छत को सहारा दे देता है, बट आप पूरी की पूरी छत ऑलराउंडर के ऊपर रखकर नहीं बना सकते। मतलब क्रिकेट की दुनिया की वन ऑफ द क्रेजिएस्ट कमबैक की कहानी है, क्योंकि पहली पारी में टेम्बा जो है वो पिछड़ गए थे, उनका मजाक उड़ा था, लेकिन ये मैच टेम्बा बबूमा ने जिताया है। वो बबूमा जिनका मजाक इंडियन ने उड़ाया था, वो बबूमा दूसरी पारी में टिके रहे, डटे रहे, लड़ते रहे, और लड़ने का असर यह था कि उन्होंने अकेले मैच खत्म करा दिया। ओनली मैन जिसने इस टेस्ट मैच में अर्शतक लगाया, दैट इज टेम्बा बबूमा। फिर कैप्टनसी और नतीजा देखिए, पहले साउथ अफ्रीकन कप्तान जिन्होंने आईसीसी टाइटल जीता 21वीं सेंचुरी में, और पहले साउथ अफ्रीकन कप्तान जिन्होंने 15 सालों में भारत में कोई टेस्ट मैच जीता। साउथ अफ्रीका ने पहली पारी में 159 बनाए थे, इंडिया 109 पर 2 थी। लग रहा था कि मैच एक तरफा मैच लग रहा था। फिर 189 पर हम ऑल आउट हो गए, फिर भी हमें बढ़त मिली थी 36 रनों की। साउथ अफ्रीका ने फिर 153 बनाए, मैच हमारे कब्जे में था, जस्ट 124, लेकिन हम 93 पर ऑल आउट हो गए।
और ये बहुत डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि घर में भारत का बेस्ट नहीं निकल रहा है। ये जो स्पिनर खिला के मैच जीतने वाली हमारी टेक्निक थी, ऐसा लगता है कि काम तो करती है लेकिन हमारे बल्लेबाज नहीं खेल पाते। क्योंकि अगर टीम इंडिया से वॉशिंगटन सुंदर हाईएस्ट रन गेटर है तो ये बताने के लिए काफी है कि हमारे बाकी सूरमा क्या कर रहे थे। जायसवाल क्या कर रहे थे, राहुल क्या कर रहे थे, जुरेल क्या कर रहे थे, पंत क्या कर रहे थे, शुभमन गिल चोटिल थे। 2024 में भी हुआ था, न्यूजीलैंड से हम हार गए थे 147 चेस करते हुए, अफ्रीका से हम हार गए 124 चेस करते हुए, और घर में यह हार इंडिया को परेशान कर रही है। उसका फिर नतीजा यही आएगा कि 123 रन जो हैं वो भी चेस नहीं होंगे। और आप सोचें, गौतम गंभीर इससे पहले 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज क्लीन स्वीप हारे हैं न्यूजीलैंड से। आप पहला ही टेस्ट मैच हार गए हैं अफ्रीका से और अगला भी हार जाते हैं, तो ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा होगा, जो क्लेम करते हैं कि हमारी 2 टीमें 3 टीमें एक्चुअल में बन भी जाती हैं उनकी, ऐसा नहीं कि नहीं बनती हैं, बनती हैं। ऐसा देश जिसमें वो कहते हैं कि हमारी तो 3 टीमें बनती हैं, वहां पर वन डाउन और वाशिंगटन सुंदर करने आ रहा है। वहां पे 5-6 नंबर पे अक्षर पटेल जडेजा जैसा बैट्समैन आ रहा है। जडेजा इज अ वेरी गुड बैट्समैन, बट अगर आप उसको उस रंग में देख रहे हैं कि टेस्ट क्रिकेट चल रही है और आपके 5 नंबर के ऊपर जडेजा आ रहा है, फिर अक्षर पटेल की बैटिंग आ रही है, वन डाउन आपका वाशिंगटन सुंदर आ रहा है, तो सरफराज और करुण नायर जैसे बल्लेबाज जिन्होंने रन के ढेर बना रखे हुए हैं, वो टीम के अंदर सिर्फ, या नीतीश कुमार रेड्डी इवन के जिसने ऑस्ट्रेलिया में शो किया, वो सिर्फ टीम के अंदर इसलिए नहीं है कि ऑलराउंडर चाहिए उनको। अगर नीतीश कुमार रेड्डी भी मीडियम पेसर है, बट इनको ऑलराउंडर चाहिए। करुण नायर और दूसरे सरफराज जैसे इतने बल्लेबाज रन कर रहे हैं उनके डोमेस्टिक सिस्टम के अंदर, वो इसलिए टीम के अंदर नहीं है क्योंकि इनके कोच को भी पसंद है, जैसे हमारे कोच को पसंद है ना कि फहीम अशरफ भी खेलेगा, हुसैन तलत भी खेलेगा, नवाज भी खेलेगा, सब ऑलराउंडर खेलेंगे। ये फार्मूला हमारा भी, अब हमने खेलना ट्राई नेशन सीरीज जिम्बाब्वे के खिलाफ और श्रीलंका के खिलाफ, इन जैसे के खिलाफ चल जाएगा। मैं भी बता रहा हूँ चल जाएगा, आपको लगेगा यार वेल बैलेंस टीम, बट जब ऑस्ट्रेलिया आएगी, जब न्यूजीलैंड आएगी, जब इंडिया जैसी टीम के साथ मैच पड़ेगा, जब साउथ अफ्रीका इंग्लैंड जैसे मैच पड़ेगा, तब फंसेंगे। अब आप कहेंगे साउथ अफ्रीका से तो हम जीते हैं, साउथ अफ्रीका से जो जीते थे वो हमारी मेन टीम तो खेली नहीं। इवन कि अब जो टेस्ट में भी खेल रही है इंडिया के अंदर खेल रहे हैं, वो बाई चांस था, वो हमारे यहाँ भी टेस्ट की उन्होंने कंप्लीट टीम भेजी थी। जैसे अब पहले टेस्ट मैच में बरबादा फिट नहीं थे, इसी तरह महाराज फिट नहीं थे तो वो नहीं खेल पाए थे, बुमा फिट नहीं थे वो नहीं खेल पाए थे। बट आप सोचिए कि बुमा जहाँ पे इंडियन बैटर्स खेल रहे हैं, जहाँ पे अफ्रीका की एक डेकोरेटिव टीम खेल रही है, तो बुमा 50 की है सिर्फ। इससे पहले पूरे इंडिया के अंदर टेस्ट क्रिकेट की हिस्ट्री के अंदर सिर्फ एक मैच ऐसा हुआ है, वो भी 2010 के अंदर, जब 2015 में नागपुर के अंदर, जब 4 इनिंग्स हुई मगर कोई एक 50 नहीं थी। अब पहली दफा ऐसा हुआ कि 4 इनिंग्स हुई, मतलब अब उसके बाद ऐसा हुआ कि 4 इनिंग्स हुई मगर एक 50 आ गई थी, वो बुमा की आई थी। तो पॉइंट ये है कि बुमा जिस नंबर पे खेलते हैं एक कंप्लीट बैटर हैं, और इंडिया की बैटिंग लाइनअप पे तो बहुत वो लगेगा कि यार अक्षर पटेल भी 8वें नंबर पे आता है, मगर सच ये है कि अक्षर पटेल, रविंद्र जडेजा, वाशिंगटन सुंदर, ये ऑलराउंडर की वजह से बेसिकली इंडिया मैच हारा। We deserve better. We expected better. जायसवाल 0, राहुल 1, जुरेल 13, पंत 2, मतलब ऑलराउंडर्स हमारे मेन बल्लेबाज ज्यादा रन बना रहे हैं। जायसवाल, राहुल, जुरेल और पंत, अगर आप इनका स्कोर देखेंगे 4 लोग मिलकर 16 रन बनाए। वॉशिंगटन के 31 हाईएस्ट थे, जड्डू 18, अक्सर 26, और हमारे पुछल्ले तो पुछल्ले ही हैं। कुलदीप 1, बुमराह 0, सिराज 0, शुभमन रिटायर्ड थे। तो अगर आपके टॉप 4 बल्लेबाज 0 बनाकर जाते हैं तो आपकी टीम का 0 होना तो बनता है। 16 रन बनाए, जिसको 0 ही मान लीजिए आप। 16 रन मतलब क्या होता है? कुछ नहीं। अब तब बुमा कह रहे होंगे, बौना सुन के फ्लावर समझे फायर है मैं, और बोलो। वो जो इंडियन टीम ने पोस्ट लगाया था, तुम बात करते हो मैच जीतते हैं, आज बुमा वही कह रहे होंगे, भाई तुम बात करते हो मैच जीतते हैं। बबूमा अल्फा आदमी है भाई, ऑस्ट्रेलिया को WTC में हरा दिया, इंडिया को इंडिया में हरा दिया। मतलब आप ही सोचो, तेम्बा बबूमा को उतना क्रेडिट नहीं मिलता है। 11 टेस्ट मैच में 10 वो जीता है और WTC जीता है फाइनल, इंडिया को इंडिया में हराया है। एज अ कैप्टन उसका रिकॉर्ड फिनोमिनल है, 11 टेस्ट मैच 10 जीतना, एक भी नहीं हारा आज तक। चलाओ बौना बौना बौना। टेस्ट में इंडिया काफी डिसअपॉइंटिंग हो गई है। हमने इंग्लैंड में अच्छा किया था लेकिन स्पिन खेलना मुश्किल हो गया हमारे लिए, टफ कंडीशन से मुश्किल हो गया। साउथ अफ्रीका के सामने 124 नहीं बना, 147 हमने बताया। इंग्लैंड के सामने 2025 में हम 193 चेस नहीं कर पाए थे, और ये बहुत दुखद है। इंडिया का ये लोवेस्ट स्कोर है जो हमने घर में चेज नहीं किया, 124।